तो गाइज यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली भाई हमारा एक और आंसर बिल्कुल ही दुरुस्त साबित हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जो आपको आंसर बताया था बिल्कुल ही सेम मेरा यहाँ पे विन हो चुका है। तो आप लोग अगर नेक्स्ट आंसर की बात करें तो वो मैं आप लोग को बताने वाला हूँ तो कौन सा है। और एक और चीज़ बात बता दूं भाई, मैं आंसर जो आप लोग को बताता हूँ कंफर्म नहीं होती, आप अपनी सर्च वगैरह कर लिया करो, पढ़ लिया करो कि भाई इसका मकसद क्या है। तो यहाँ पे अगर बात करें इसका कौन सा आंसर हो सकता है इस वाले का अगर आंसर की बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे आंसर आप लोगों को दिए गए हैं। पहले तो आप इसको पढ़ लो, आप अगर इसको चेंज करना चाहते हैं अगर ChatGPT वगैरह जो चीज़ में जाकर चेंज कर लो, देख लो कि भाई आखिर इसमें मकसद क्या है, लिखा क्या हुआ है। तो यहाँ पे इंतजार के बारे में बताया जा रहा है। तो मेरा जो है यहाँ पे मैं 3 वाला करने वाला हूँ सेलेक्ट। आप लोग कौन सा सेलेक्ट करो अपनी मर्जी सेलेक्ट करना भाई, ये कंफर्म नहीं है, मेरी अपनी तरफ से प्रेडिक्शन है जो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँ कि भाई मेरा वाला कार्ड जो है ये वाला है, मैं नंबर 3 वाले को कर ले सेलेक्ट। आप लोग भाई यहाँ पे देख लो, जो आप लोगों को अच्छा लगे उसको सेलेक्ट कर लेना, अपनी प्रेडिक्शन से खुद कर लेना, क्योंकि